हमारा इलाका रेल पार का इलाका पूरा पानियों के चपेट में आ चुका है और क्या ही बताएं, पानी जो है बहुत ज़बरदस्त तरीके से फैल रहा है। डर है कि आज रात पता नहीं ये पानी कहाँ तक, और यहाँ के आसपास के जो निवास है तो बिल्कुल परेशान है। हमारे घर वाले सब परेशान हो रहे हैं। ये आज 5 से 7 साल के बाद ऐसा चीज़ देखने को मिल रहा है, क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो रही है और पिछले 4 दिन से बारिश मुसलसल अपनी स्पीड में है, अपनी गति के साथ है। देख सकते हैं पानी की जो धाराएं हैं वो काफ़ी ज़ोर शोर से चल रही है और यहाँ रहने वाले सारे लोग बहुत परेशान हैं। एक डर और भय का माहौल छाया हुआ है। देखिए